नमस्ते दोस्तों, आज हम बनाने जा रहे हैं आयुर्वेदिक काढ़ा। ये काढ़ा सर्दी खांसी से बचने में मदद करेगा। चलो शुरू करते हैं। हमने यहाँ पे गुड़ लिया है, लौंग और काली मिर्च ली है, थोड़ी सी हल्दी ली है, 2 टुकड़े दालचीनी ली है और इलायची और अदरक, तुलसी के पत्ते। हमने यहाँ पे बर्तन में 2 कप पानी डालना है। उसके बाद अदरक डालेंगे, दालचीनी डालेंगे, इलायची डालना है, काली मिर्च और लौंग डालेंगे, हल्दी डालेंगे, तुलसी के पत्ते डालते हैं और गुड़ डाल देंगे। अच्छे से मिक्स करना है। 4-5 मिनट अच्छे से उबाल लेंगे। हमें जब तक 2 कप का 1 पानी होता नहीं है तब तक हमें उबालना है अच्छे से काढ़े को। काढ़ा तैयार हो गया है। 1 कप में जाली रखकर काढ़ा अच्छे से छान लेंगे। तैयार हो गया है आयुर्वेदिक काढ़ा। ये सर्दी खांसी में बहुत लाभ देगा। जरूर बना के देखें। घर पे ही सर्दी खांसी के लिए नुस्खे जरूर अपनाइए। अभी मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।